आज हमारे पास एक हीटर आया हुआ है जो कि ओरेंट का है, अच्छी क्वालिटी का। देख सकते हैं आप, ओरेंट लिखा हुआ है। इसके दोनों रॉड चल नहीं रहे हैं, तो हम इसको चेक करेंगे क्या दिक्कत आ रही है। सबसे पहले हम लीड को चेक करेंगे। हो सकता है लीड के अंदर कुछ समस्या हो, लीड कट गई हो या जल गई हो, तो ऑन नहीं हो रहा है। तो चलिए सबसे पहले इसको हम चेक करते हैं क्या दिक्कत आ रही है, सप्लाई वहाँ तक पहुँच रही है कि नहीं। इसको हम ओपन करके फिर देखते हैं। इसको हमने ओपन कर लिया है। ये हमारी लीड थी, देख लीजिए। इससे मैंने सप्लाई यहाँ पे चेक की, यहाँ पे आ रही है, यहाँ पे आ रही है सप्लाई, यहाँ तक जा रही सप्लाई, यहाँ भी पहुँच रही है। इसका मतलब हमारा रोड गड़बड़ है। ज़्यादातर हीटरों में वायर वगैरह शॉर्ट हो जाते हैं, यहीं से जल जाते हैं, कट पिट जाते हैं। लेकिन इसमें कंपनी ने बहुत अच्छे क्वालिटी के वायर वगैरह लगाए हैं, जोड़ वगैरह अच्छे लगाए हैं, तो वायर तो कटा नहीं। तो ये हमारा रोड लग रहा है ख़राब हो गया है। तो फिर हम खोलते हैं रोड को, उसके बाद देखते हैं क्या समस्या आ रही है रोड में। तो भाई हमने इसको निकाल लिया है, रोड को चेक किया। रोड के अंदर स्प्रिंग जाती है, वो स्प्रिंग जो है कट गई है। तो उसको हम स्प्रिंग को जोड़ देंगे या फिर नया लगाएंगे, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ रिपेयर करने के लिए। तो हम उसको रिपेयर करेंगे, इसके अंदर की स्प्रिंग को हम बाहर निकाल के जोड़ के उसके बाद लगाएंगे, ठीक है। तो चलिए मैं अभी इसके अंदर की स्प्रिंग को निकाल रहा हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखा रहा हूँ किस तरीके की स्प्रिंग होती है। तो फिर चलिए इसको ओपन करते हैं, रॉड को बाहर निकाल लेते हैं। तो भाई हमने रॉड को बाहर निकाल लिया है। इसमें जो है यहाँ से स्पार्क करके और ये स्प्रिंग जो है कट गई है, देख सकते हैं आप। इसमें इस तरीके की स्प्रिंग होती है, यहाँ से निकाल के दिखा रहा हूँ। नीचे गिर गई, चलो ठीक है, अभी उठा लेंगे। इस तरीके की स्प्रिंग होती है, यहाँ से कट गई है। मैं इसको वापस जोड़ के स्प्रिंग को उसके बाद में लगाऊंगा हीटर, उसके बाद में ऑन करके देखते हैं क्या समस्या आएगी।